हाय फ्रेंड्स, मैंने ये एक बड़ा बर्तन लिया है और इसमें मैंने ये 1 गिलास पानी डाल लिया है। इसे हम हल्का गुनगुना होने देंगे। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम रखा है और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है क्योंकि मेरा पानी यहाँ पर गुनगुना हो चुका है। मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है, इसमें मैं ताज़े दूध की मलाई ले लेती हूँ। अब इसमें मैंने थोड़ी शक्कर ऐड की है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब गुनगुने पानी को हम 1 गिलास में ऐड कर लेते हैं। यह उपाय सूखी खांसी के लिए बहुत कारगर है। इसे रात में सोते समय करना चाहिए। आप इसे रात में सोते समय 2 से 3 दिन ज़रूर कीजिए।